ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଯେମିତିକି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ କି ସମସ୍ତ ସପ୍ତାହରେ ଆମେ କିଛି ନୂଆ ଶିଖିଥାଉ ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଆମେ ଯାହା ସବୁ ଶିଖିଥାଉ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିଥାଉ। ତେବେ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଯାହା ଶିଖିଥିଲ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା ଏବଂ ଯଦି କିଛି ସମୟ ମିଳିବ ତେବେ ପାରାଗ୍ରାଫର ବାକି ରହିଯାଇଥିବା ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ କି ଡିଫଲ୍ଟ ଫର୍ମାଟିଂ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? ଡିଫଲ୍ଟ ଫର୍ମାଟିଂ ଗୋଟିଏ ଏମିତି ଅପସନ୍ ଅଟେ ଯାହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ କୌଣସି ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫରେ କରିଥିବା ଫର୍ମାଟିଂକୁ ହଟେଇ ପାରିବ ଏବଂ ତାହାକୁ ପୂର୍ବ ଅବସ୍ଥାକୁ ଆଣିପାରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ କ୍ୟାରେକ୍ଟର ସବ୍ମେନୁର ବ୍ୟବହାର କ'ଣ ପାଇଁ କରୁ? କ୍ୟାରେକ୍ଟର ସବ୍ମେନୁର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ତୁମର ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫରେ ବହୁତ ପ୍ରକାରର ଫର୍ମାଟିଂ କରିପାରିବ, ଯେପରିକି ଲେଖିବାର ଷ୍ଟାଇଲକୁ ବଦଳାଇବା, ଟେକ୍ସଟର ସାଇଜକୁ ବଦଳାଇବା, ଲେଖିଥିବା ସମସ୍ତ ଟେକ୍ସଟକୁ ବଡ଼ କିମ୍ବା ଛୋଟ କରିବା, ଟେକ୍ସଟକୁ ବ୍ଲିଙ୍କ କରିବା, ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ହାଇଡ୍ କରିବା, ଓଭରଲିନିଂ, ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ ଥ୍ରୋ ଏବଂ ଅଣ୍ଡରଲାଇନ୍ ଇତ୍ୟାଦି କରିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ରାଇଟରର ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କର। ତୁମେ କହିପାରିବ ଇଣ୍ଡେଣ୍ଟ ଏବଂ ସ୍ପେସିଂର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ଇଣ୍ଡେଣ୍ଟର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ପେଜ୍ରେ ମାର୍ଜିନ୍ ଦେଇପାରିବ। ମାର୍ଜିନ୍ ଦେବାର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ତୁମେ ତୁମର ରାଇଟର ପେଜ୍ରେ କିଛି ଜାଗା ଛାଡ଼ି ଦେଇଥିବା ମାର୍ଜିନ୍ ପରେ ଲେଖିବା ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଥରେ ମାର୍ଜିନ୍ ଦେଲା ପରେ ତୁମେ ଦେଇଥିବା ମାର୍ଜିନ୍ ପରେ ହିଁ କେବଳ ଲେଖିପାରିବ। ଯଦି ତୁମେ ଚାହିଁବ ତେବେ ତୁମେ ପେଜ୍ର ଚାରିପାଖରେ ମାର୍ଜିନ୍ ଦେଇପାରିବ, ଯେପରିକି ବାମରୁ, ଡାହାଣରୁ, ଉପରୁ ଏବଂ ତଳୁ। ସ୍ପେସିଂ ଅପସନ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ପାରାଗ୍ରାଫର ଲାଇନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ମଝିରେ ସ୍ପେସ୍ ଦେଇପାରିବ। ତୁମେ ଲାଇନ୍ର ମଝିରେ ସ୍ପେସ୍କୁ କମାଇବା କିମ୍ବା ବଢ଼େଇ ପାରିବ ଏବଂ ତୁମେ ପାରାଗ୍ରାଫର ଉପରେ କିମ୍ବା ତଳେ ମଧ୍ୟ ସ୍ପେସ୍ ଦେଇପାରିବ। ଏବେ ଆସ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ଏହି କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ ଯାହା ଶିଖିଥିଲ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ ଏବଂ ତାପରେ ପାରାଗ୍ରାଫର ସବ୍ମେନୁ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ଟାଇପ୍ କର। କ'ଣ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ପାରାଗ୍ରାଫ ଟାଇପ୍ କରିଦେଲ କି? ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ଏହାର ଲେଖିବାର ଷ୍ଟାଇଲକୁ ଚେଞ୍ଜ କର। ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ତେବେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ ଶିଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଫଣ୍ଟର ଷ୍ଟାଇଲ ଚେଞ୍ଜ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ହୋଇଥାଏ। ତେଣୁ ପ୍ରଥମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଇଥିବା ଭଳି ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ସିଲେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ଟଚ୍ ପ୍ୟାଡ୍ କିମ୍ବା ମାଉସ୍ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ କିମ୍ବା ସିଫ୍ଟ ଏରୋ କି ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଏବେ ନିଜର କର୍ସର କିମ୍ବା ପଏଣ୍ଟରକୁ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁକୁ ନେଇକି ଯାଅ ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ ସେଠାରେ ଥିବା କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଅପସନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟେ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ ଫଣ୍ଟ ଲେଖାହୋଇଥିବା ଅପସନ୍ ଉପରେ, ତ ସେଠାରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ ଫଣ୍ଟ ଲେଖାହୋଇଥିବା ଜାଗାରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଲେଖାର ଷ୍ଟାଇଲ ଲେଖାଯାଇଛି। ତୁମେ ଏହାକୁ ସ୍କ୍ରୋଲ୍ ବାର୍କୁ ଉପରକୁ କିମ୍ବା ତଳକୁ କରି ତୁମେ ଚେକ୍ କରିପାରିବ। ତୁମ ଇଚ୍ଛା ଅନୁସାରେ ଗୋଟିଏ ଷ୍ଟାଇଲକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ।
एवं स्क्रॉल बार को ऊपर को तल को करिया पई तुम्हें माउस किंबा टचपैड व्यवहार कर पार। एबे गोटे फॉन्ट स्टाइल को सिलेक्ट करो एवं तापरे ओके बटन को प्रेस करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम लेखार स्टाइल चेंज हो जाइछि। तापरे प्रथम लाइन को सिलेक्ट करो एवं तुम्हें एहार लेखिबार साइज को केमिति चेंज करिबो देखाओ एवं एहा को बड़ करो। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो देखि सिखो। वर्तमान पाराग्राफ रो साइज को चेंज करिया पई फॉन्ट रो साइज को चेंज करिया पई प्रथमे लाइन किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। एहा परे तुम्हारो कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को लेकि जाओ एवं गोटे थर क्लिक करो। एहा परे सेठारे गोटे ऑप्शन लिखा है कैरेक्टर एहा उपरे गोटे थर क्लिक करो। एहा द्वारा तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं सेठरे लिखा है साइज ऑप्शन रे तुम्हें देखि पारिबो विभिन्न प्रकार साइज अच्छी एवं तुम्हें स्क्रॉल बार को ऊपर को किंबा तल को करी एहारो साइज को चेंज करि पारिबो। एबे गोटे साइज सिलेक्ट करो एवं ओके बटन को प्रेस करो। तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा पाराग्राफ किंबा लाइन लो फॉन्ट साइज चेंज हो जाइछि। तापरे तुम्हें द्वितीय लाइन को सिलेक्ट करो एवं एहारो टेक्स्ट रो कलर को चेंज करो। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो देखो एवं सेथिरु सिखो। वर्तमान वीडियो रे देखाइते भली लाइन टी को सिलेक्ट करो तापरे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को लेकि जाओ एवं गोटे थर क्लिक करो। तापरे कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। पूर्व परि तुम आगरे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एथिरे फॉन्ट कलर चेंज करिया पई फॉन्ट इफेक्ट्स ऑप्शन को क्लिक करो। तापरे फॉन्ट कलर रे थिबा ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करो। एहा परे तुम्हें स्क्रॉल बार व्यवहार करी निजो इच्छा अनुजाई कलर बाछी पारिबो एवं ताको सिलेक्ट करो। सिलेक्ट कला परे तुम्हें ओके बटन को क्लिक करो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा लाइन रो कलर चेंज हो जाइछि। एबे जाओ एवं तृतीय लाइन को सिलेक्ट करो एवं एहा को ब्लिंक करो। जदि एहा करिया पई किछि असुविधा हेउछि तेबे वीडियो को देखो एवं सही परि सिखो। एबे परवर्ती लाइन को सिलेक्ट करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि। तापरे कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को लेकि जाओ एवं गोटे थर क्लिक करो। एहा परे कैरेक्टर ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। एहा द्वारा तुम आगरे पूर्व परि बॉक्स ओपन हेबो। एबे ब्लिंकिंग ऑप्शन उपरे क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो सेठरे गोटे बॉक्स उपरे टिक मार्क आसी जिवो। तापरे ओके बटन उपरे गोटे थर क्लिक करो। एहा परे तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा लाइन टी ब्लिंक हेउछि अर्थात आसुचि एवं जाउछि। तापरे रही जाइथिबा लाइन गुडी को छोट अक्षर रे करो एवं तापरे बड़ अक्षर रे करो। जदि किछि असुविधा हेउछि तेबे वीडियो को देखो। एहा परे परवर्ती लाइन गुडी को सिलेक्ट करो। तापरे कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नियो एवं गोटे थर क्लिक करो। तापरे कैरेक्टर ऑप्शन को गोटे थर क्लिक करो। एहा द्वारा पूर्व परि बॉक्स टी आसी जिवो। तापरे
इफेक्ट्स ऑप्शन पाखरे थिबा ड्रॉप डाउन आइकन को गोटे थर क्लिक कर तुम आगे सेठारे किछ ऑप्शन आसीबो जेमिति कि कैपिटल लोअर केस टाइटल स्मॉल कैपिटल तुम एठारे स्मॉल कैपिटल को सिलेक्ट कर एवं तापर ओके बटन प्रेस कर तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा पैराग्राफ टी रो स्टाइल चेंज हो जाइछि। आसो वर्तमान पाराग्राफ रो अन्य ऑप्शन गुड़ी को विषय रे सिखिबा तुम्हें कही पारिबो आमे पाराग्राफ सब मेनू को काहे की व्यवहार करू पाराग्राफ रे टेक्स्ट टाइप करिबा पूर्वरु केते स्पेस देबाकु चाहू छ एवं लेखि सारिबा परे केते स्पेस देबाकु चाहू छ ताहा करिबा पई तुमको पाराग्राफ सब मेनू साहाज्य करी थाए। आहुरी मध्य बहुत ऑप्शन रही जहा तुमको तुमर पाराग्राफ रे मार्जिन देवाई साहाज्य करी थाए। तापरे तुम्हें पाराग्राफ सब मेनूर इंडेंट एवं स्पेसिंग विषय सिखिबो तुम्हें कही पारिबो आमे इंडेंट एवं स्पेसिंग रो व्यवहार काहीकि करू जेमिति कि इंडेंट एवं स्पेसिंग आमको लाइन किंबा पाराग्राफ मझीरे स्पेस देबा पई साहाज्य करी थाए। एबे आसो एही वीडियो देखी इंडेंट एवं स्पेसिंग रो किपरी व्यवहार करा जाए ताहा सिखिबा। वर्तमान पाराग्राफ रे इंडेंट एवं स्पेसिंग को व्यवहार करिया पई एही वीडियो को देखो। इंडेंट एवं स्पेसिंग पाराग्राफ रे स्पेस देवा पई व्यवहार करा जाय थाए। एहा करिया पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट ऑप्शन को नियो एवं गोटे थर क्लिक कर। एहा परे पाराग्राफ ऑप्शन को क्लिक कर। एहा द्वारा तुम आगे बॉक्स ओपन हेबो। एठारे तुम्हें इंडेंट एवं स्पेसिंग ऑप्शन को सिलेक्ट कर। एहा परे तुम्हें देखि परिबो एठारे तीनोटी ऑप्शन रही इंडेंट स्पेसिंग एवं लाइन स्पेसिंग। वर्तमान आमे इंडेंट विषय सिखिबा एथिरे दुईटी ऑप्शन रही बिफोर टेक्स्ट एवं आफ्टर टेक्स्ट। बिफोर टेक्स्ट रे गोटे अप एरो रही गोटे डाउन एरो रही जदि आमे अप एरो की को दबाइबा तुम्हें देखि परिबो तुम्हारो टेक्स्ट गुड़िक डाहाण पाखक जाऊँ अर्थात टेक्स्टर पूर्वर स्पेस आसी जाऊँगी। जदि यह ओके करुछ तो तुम्हें देखिपर तुम पाराग्राफर बाम पाखरे स्पेस आसी जाइए अर्थात इंडेंट एप्लाय हो जदि यह हटाया चाहब तेब पुनर्बार फॉर्मेट ऑप्शन को जाई पाराग्राफ ऑप्शन को आउ थे सिलेक्ट कर। तापरे बिफोर टेक्स्ट ऑप्शन रे थिबा डाउन एरो को क्लिक कर एवं यह जीरो कर। एवं तापरे ओके बटन को प्रेस कर। यह द्वारा तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारा पाराग्राफ पूर्व अवस्था को आसी जाइछि। एबे आमे आफ्टर टेक्स्ट किपरि व्यवहार करा जाए इंडेंट को ता सिखिबा एथिपाई कर्सर को पुनर्बार फॉर्मेट ऑप्शन को नियो एवं गोटे थर क्लिक कर। तापरे पाराग्राफ ऑप्शन को आसी आउ थरे क्लिक कर। यह द्वारा आउ थरे बॉक्स आसीबो एथिरे आफ्टर टेक्स्ट थिबा अप एरो की को दबाओ तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा पाराग्राफ रो डाहाण साइड रे स्पेस आसी जाउछि। जदि यह ओके करुछ तुम्हें देखि परिबो पाराग्राफ रो डाहाण पाखरे स्पेस आसी जाइछि मार्जिन रो पाखरे। एबे पुनर्बार फॉर्मेट ऑप्शन को जाओ एवं पाराग्राफ ऑप्शन को सिलेक्ट कर एवं डाउन एरो की द्वारा यहाँ को जीरो कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं यहाँ को ओके बटन प्रेस कर। तुम्हें देखि परिबो पूर्व परि तुम्हारा पाराग्राफ पूर्व अवस्था को आसी जाइछि। एबे स्पेसिंग किपरि व्यवहार करा जाए से तुम्हारा
कर्सर को फॉर्मेट ऑप्शन को नियो एवं गोटे थर क्लिक करो। तापरे पैराग्राफ ऑप्शन को गोटे थर क्लिक करो। तुम आगे बॉक्स आसी जिबो। एबे स्पेसिंग दुईट ऑप्शन एथिरे रहिची जहाँ कि एबो पैराग्राफ एवं बिलो पैराग्राफ अर्थात पैराग्राफ रो ऊपर स्पेस आसी जाए एवं पैराग्राफ रो तले स्पेस आसी जाए। देखिबा प्रथमे आमे एबव द पैराग्राफ रे चेक करिबा। एबे अप एरो की को दबाओ। तुमे देखि परिबो पैराग्राफ रो ऊपर स्पेस आसी जाउची एवं जदि याकु डाउन एरो की दबा जिबो याकु जीरो करिबो तबे तुमे चेक करि परिबो या पुनर्बार पूर्व अवस्था को आसी जाउची। सही परी जदि बिलो पैराग्राफ रे अप एरो की को दबाउछ तबे तुमे देखि परिबो कि पैराग्राफ रो तळे स्पेस आसी जाउछि एवं जदि याकु पुनर्बार डाउन एरो की द्वारा जीरो को आनिबो तो या पुनर्बार पूर्व अवस्था को आसी जिवो एवं ओके बटन प्रेस कले याकु तुमे चेक करि परिबो। वर्तमान आमे लाइन स्पेसिंग विषय रे सिखिबा। एथिपाई तुम्हारो कर्सर लाइन स्पेसिंग रे थिबा ड्रॉप डाउन आइकन पाखो को नियो एवं गोटे थरो क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो सेठारे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रहिछि सिंगल 1.5 लाइंस अर्थात लाइन मझिरे 1.5 रो स्पेस आसी जिवो एवं डबल कले डबल स्पेस आसी जिवो। एबे जदि डबल स्पेस आमे दबा एवं ओके बटन प्रेस करिबा तो तुम्हें देखि परिबो स्पेस तुम्हारो लाइन मध्य रे आसी जाइछि एवं एहा को पूर्व अवस्था को आनिया पई पुनर्बार फॉर्मेट ऑप्शन को जाओ एवं सेथिरे पैराग्राफ ऑप्शन को आउथरे सिलेक्ट करो एवं पूर्व परि बॉक्स आसीबो एथिरे लाइन स्पेसिंग को जाई एहा को सिंगल सिलेक्ट करो एवं ता परे ओके बटन प्रेस करो। तुम्हें देखि परिबो एहा पूर्व अवस्था को आसी जाइछि। वर्तमान तुम्हें पैराग्राफ सब मेनू रो एलाइनमेंट ऑप्शन विषय रे सिखिबो। तुम्हें कहि परिबो आमे एलाइनमेंट ऑप्शन रो व्यवहार काहे कि करू। आमे आमर टेक्स्ट को सेंटर को लेफ्ट को राइट को किंबा जस्टिफाई करिवा पई एलाइनमेंट ऑप्शन को व्यवहार करू। एबे आसो एही वीडियो को देखिबा एवं एलाइनमेंट ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करा जाए ता सिखिबा। वर्तमान एलाइनमेंट ऑप्शन को पैराग्राफ पे किपरि व्यवहार करा जाए ता सिखिबा। एथि पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नियो एवं गोटे थरो क्लिक करो जे भली वीडियो रे देखा जाय छि। ता परे पैराग्राफ ऑप्शन को गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एथिरे एलाइनमेंट ऑप्शन को सिलेक्ट करो। तुम्हें देखि परिबो एथिरे चारोटी ऑप्शन रहिछि लेफ्ट राइट सेंटर एवं जस्टिफाई अलाइनमेंट। लेफ्ट अलाइनमेंट पूर्वरो सिलेक्ट होइ रहिताय एहार अर्थ लेखा गुडीको बामरो आरंभ होइताय। जदि आमे राइट अलाइनमेंट को सिलेक्ट करिबा तो तुम्हें एठार देखि परिबो कि लेखा गुड़िक डाहाण पट को जाउची। सही परी जदि सेंटर अलाइनमेंट तुम्हें सिलेक्ट करिबो तुम्हें देखि परिबो तुम्हें लेखिथिबा टेक्स्ट गुड़िक मझी होई को आसी जाउची। सही परी जदि जस्टिफाई अलाइनमेंट सिलेक्ट करुछ तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा सबो लाइन गुड़िक समान होई जाउची। एबे सेंटर अलाइनमेंट को सिलेक्ट करो एवं ओके बटन को प्रेस करो। तुम्हें देखि परिबो तुम्हारा लेखिथिबा लाइन गुड़िक मझी को आसी जाइछि एवं जदि याकु पूर्व अवस्था को आनिया पई चाहिबो तो पुनर्बार फॉर्मेट ऑप्शन को जाई पैराग्राफ ऑप्शन को सिलेक्ट करो एवं ता परे लेफ्ट अलाइनमेंट को सिलेक्ट करो एवं ओके बटन को प्रेस करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो एहा पूर्व अवस्था को आसी जाइछि। वर्तमान तुम्हें पैराग्राफ सब मेनू रो ड्रॉप कैप्स विषय रे सिखिबो।
तुम्हें कही पार ड्रॉप कैप्स रो व्यवहार कौन पाई करा जाए। ड्रॉप कैप्स गोटे प्रकार फॉन्ट स्टाइल अटे। यह को व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारो पाराग्राफर प्रथम अक्षर किंबा प्रथम शब्द को बोल्ड एवं इटालिक करी पारिबो। उदाहरण स्वरूप तुम्हें समस्ते इंग्लिश न्यूज़पेपर रे देखी थिबो सेथिरे प्रथम अक्षर किंबा प्रथम शब्दटी बाकी अक्षर ठारु गाढ़ा होइथाय एवं बड़ अक्षर रे होइथाय। सही परी तुम्हारो टेक्स्ट रे एहा करिया पई तुम्हें ड्रॉप कैप्स रो व्यवहार करी पारिबो। एबे आसो एही वीडियो देखिबा एवं ड्रॉप कैप्स को केमिति व्यवहार करा जाए ताहा सिखिबा। वर्तमान पाराग्राफ रे ड्रॉप कैप्स ऑप्शन को व्यवहार करिया पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नियो एवं गोटे थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाई छी। तापरे पाराग्राफ ऑप्शन को गोटे थर क्लिक कर। यह द्वारा तुम आगे गोटे बॉक्स आसीजिब एवं सेथिरे ड्रॉप कैप्स ऑप्शन को जाओ। तुम्हें देखिपारिबो सेठारे कौनसी ऑप्शन हाइलाइट होइना। यही ऑप्शन गुड़ी को हाइलाइट करिया पई एही ठेर थिबा बॉक्स उपरे गोटे थर क्लिक कर। यह द्वारा तुम्हें देखिपारिबो एठारे समस्त ऑप्शन गुड़ी को हाइलाइट हो गला। एबे एठारे थिबा प्रथम ऑप्शन नंबर ऑफ कैरेक्टर एहार अर्थ तुम्हें केतोटी कैरेक्टर को किंबा केतोटी वर्ड किंबा केतोटी टेक्स्ट किंबा शब्द को तुम्हें हाइलाइट करिया पई चाहुचो। एवं लाइन्स रो अर्थ तुम्हें केतोटी लाइन को कवर करिया पई चाहुचो एही कैरेक्टर द्वारा। एवं सही परी स्पेस टू टेक्स्ट एहार अर्थ तुम्हें सही टेक्स्ट एवं लाइन मध्य रे केते स्पेस देवा पई चाहुचो। एहा को तुम्हें बढ़ाई पारिबो किंबा कमाई पारिबो अप एवं डाउन एरो की दे। एवं सही परी टेक्स्ट अर्थ होउची जे तुम्हें टेक्स्ट सिलेक्ट करिछो ड्रॉप कैप्स पई एवं कैरेक्टर स्टाइल रे तुम्हें ड्रॉप डाउन एरो की को प्रेस कर एवं सेथिरे तुम्हें देखि पारिबो विभिन्न प्रकार स्टाइल रहिछि। एहा को तुम्हें निजो इच्छा अनुजाई बाछि पारिबो स्क्रॉल बार द्वारा एवं गोटे स्टाइल को सिलेक्ट कर एवं ता परे ओके बटन को प्रेस कर। एबे तुम्हें देखि पारिबो जे ड्रॉप कैप्स तुम पाराग्राफ रे आसी जाइछि जो परे आमे सिलेक्ट करिथिलु छोटी लाइन पई आसी जाइछि ड्रॉप कैप्स एवं जेतिक स्पेस देइथिलु। एवं एहा को जदि पुनर्बार एथिरे चेंजेस करिया पई चाहिबा तबे पुनर्बार फॉर्मेट मेनू को जाओ तापर पाराग्राफ ऑप्शन को जाओ एवं सेठारे तुम्हें लाइन्स को चेंज करि परिबो। वर्तमान तीनोटे लाइन को आण एवं स्पेस को जीरो कर। यार अर्थ लाइन एवं टेक्स्ट मध्य कौन सी स्पेस रहिबो नाही एवं स्टाइल को नॉन कर अर्थात कौन सी स्टाइल फॉन्ट रे आसीबो नाही। तापर ओके कर। तुम्हें देखि पारिबो कि यह तीनोटी लाइन को तुम्हें सिलेक्ट करथिया परी तीनोटी लाइन को आसी जाइछि ड्रॉप कैप्स। सही परी जदि एथिरे आउ किछि चेंजेस करिया पई चाहिबो तबे पुनर्बार फॉर्मेट ऑप्शन को जाओ तापर पाराग्राफ ऑप्शन को जाओ एवं एबे लाइन्स को सिलेक्ट कर एवं एथिरे दुईटी लाइन को कर। एहा परे ओके बटन को प्रेस कर। एबे तुम्हें देखि पारिबो एहा दुईटी लाइन पई होई जाइछि। एबे जदि एहा को पूर्व अवस्था को आणिया पई चाहिबो फॉर्मेट मेनू को जाई पाराग्राफ ऑप्शन को जाओ एवं एही बॉक्स को पुनर्बार क्लिक कर। एहा द्वारा एहा हटि जिवो एवं एहा को ओके बटन प्रेस कर जहा द्वारा एहा पुनर्बार पूर्व अवस्था को आसी जिवो। वर्तमान तुम्हें पाराग्राफ सब मेनू रो बॉर्डर ऑप्शन विषय रे सिखिबो। तुम्हें कही पारिबो आमे बॉर्डर ऑप्शन रो व्यवहार काही की करू। बॉर्डर ऑप्शन द्वारा
तुमको तुमर टेक्स्ट किंबा पाराग्राफर चारिपाखरे बॉर्डर किंबा लाइन आनिया पई सहाय्य करिथाय। एहा द्वारा तुमर टेक्स्ट किंबा पाराग्राफ बॉर्डर रो भीतर आसी जीव एवं ताहा परे तुमे सही बॉर्डर रो बाहरे टाइप करी परिबो नाही। जदि तुमे बॉर्डर लाइन रो साइज एवं एहार कलर को बदलाइबा पई चाहिबो तेबे तुमे बदलाई पारिबो। आसो एही वीडियो देखिबा एवं बॉर्डर रो व्यवहार विषय रे सिखिबा। वर्तमान पाराग्राफ रे किपरी बॉर्डर सेट करा जाए एही वीडियो देखि सिखिबा। एथि पई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू को नियो एवं गोटे थर क्लिक कर जो भली वीडियो रे देखा जाय छी। ता परे पाराग्राफ ऑप्शन को क्लिक कर। एहा परे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एथिरे बॉर्डर ऑप्शन को सिलेक्ट कर। एठारे तुम्हें देखि पारिबो विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही छी। प्रथमे लाइन अरेंजमेंट रही छी। लाइन अरेंजमेंट पई तुम्हें देखि पारिबो सेठारे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रही छी। प्रथमटी नो बॉर्डर अर्थात कौनसी बॉर्डर रहिबो नाही। द्वितीय ऑप्शन डी जे सिलेक्ट करूछो तो तुम्हें देखि पारिबो एहार चारि पाखरे पाराग्राफर चारि पाखरे बॉर्डर आसी जीवो। एवं जदि तृतीय ऑप्शन को सिलेक्ट करूछो तो तुम्हें देखि पारिबो पाराग्राफर दुई साइड रे बाम पाख एवं डाहाण पाखरे बॉर्डर आसी जीवो। सही परि जदि ता पर ऑप्शन डी को सिलेक्ट करूछो तो तुम्हें देखि पारिबो पाराग्राफर ऊपर एवं तले बॉर्डर आसी जीवो। सही परि शेष ऑप्शन डी सिलेक्ट करले पाराग्राफर केवल बाम पाखरे बॉर्डर आसीबो। एबे तृतीय ऑप्शन डी को सिलेक्ट कर एहार अर्थ पाराग्राफर चारि पाखरे बॉर्डर आसी जीवो। एहा परे बॉर्डर रो स्टाइल चेंज करिया पई स्टाइल ऑप्शन को जाई तुम्हें विभिन्न प्रकार स्टाइल चेंज करि परिबो। एथि पई तुम्हें सेठारे स्क्रॉल बार को ऊपर को किंबा तल को करी तुमर इच्छा मुताबिक गोटे बॉर्डर स्टाइल को सिलेक्ट करी परिबो। एबे गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो एवं ता परे तुम्हें इठारे बॉर्डर कलर मध्य चेंज करी परिबो। कलर चेंज करिवा पई स्क्रॉल बार को ऊपर को किंबा तल को करी तुम्हें गोटे कलर को सिलेक्ट करी परिबो। एई भले भाबरे गोटे कलर को सिलेक्ट करो एवं ता परे तुम्हें देखि पारिबो कि बॉर्डर कलर होई जाइछि एवं ता परे ओके बटन को प्रेस करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि पारिबो पाराग्राफर चारि पाखरे बॉर्डर आसी जाइछि एवं तुम्हें जेउ स्टाइल ले करिथिलो सेही स्टाइल मध्य आसीछि एवं एहा कलर मध्य होइछि। आमे आजिरो क्लास एही ठारे शेष करिबा। तुम्हें समस्ते तुमर राइटर रो फाइल को क्लोज कर एवं सिस्टम को सठिक भावरे शटडाउन किंबा बंद कर। आजिरो क्लास रे तुम्हें फॉर्मेट मेनू रो किछि ऑप्शन विषय रे सिखिलो जेपरी डिफॉल्ट फॉर्मेटिंग कोन कैरेक्टर गुड़िक कोन एवं पाराग्राफ रो किछि ऑप्शन जेमिति कि इंडेंट एवं स्पेसिक कोन अटे एलाइनमेंट कौन अटे ड्रॉप कैप्स गुड़िक कौन अटे एवं आमे बॉर्डर ऑप्शन रो व्यवहार केमिति करू ताहा सिखिलु। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।